ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے سب سے پہلے ہم سب مل کر بارگاہ رسالت مآب میں درود شریف کا نذرانہ پیش کر لیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى سیدنا محمد علیہ رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ کافی وقت سے آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ کا جو مقصد تھا یہ میٹنگ کا اس کے تعلق سے ذمہ دار کے درمیان آئے اور اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا. نوجوان عالم دین مفتی ظریف صاحب, مولانا سالک مصباحی صاحب, عالی جناب ہائی کورٹ کے ایڈوکیٹ, پوری ایڈوکیٹ برادری کی نمائندگی کرتے ہوئے ہمارے درمیان آئے. انہوں نے اپنے خیال کا اظہار کیا. صحافت کی دنیا کی نمائندگی کرتے ہوئے ہمارے درمیان اس صوبے کے واحد اردو پیپر کی مدیر اعلیٰ کو ہمارے درمیان تشریف لائے اور اپنے خیال کا اظہار کیا. بہت سے لوگ رہ گئے. سید عالمگیر اشرف صاحب نے ایک پہلو پر روشنی ڈالی جس سے آپ سب مجھے لگ رہا تھا کہ متفق ہیں. یہ سچ ہے کہ ہم آج جس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں ہماری پرابلم, ہماری کمی ہر طرف سے چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ یہاں سے پہلے, یہاں سے پہلے, یہاں سے پہلے. وجوہات پر روشنی ڈالتے جائیں گے تو سبھی اپنی اپنی سمجھ کے مطابق, کیونکہ جب بھی کوئی کمزوری کسی کے ساتھ ہوتی ہے تو اس کی وجوہات بہت ہوتی ہیں. انسان ایک بار بھی کمزور نہیں ہوتا, وجوہات ملتی چلی جاتی اور انسان کمزور ہوتا چلا جاتا ہے. اسی طرح سے ایک جماعت کے ساتھ بھی ہوتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اب ہم اسے دور کیسے کریں. تو کمیوں کا پتہ لگ چکا ہے, اب اسے میں ریپیٹ کروں تو پھر اور وقت لینا پڑے. 2005 میں اسی طرح کی پرابلم میرے سامنے آئی تو میں بھی یہ کر سکتا تھا کہ اس کو اسٹیج کے اوپر کھڑا ہو کے اس پرابلم کو ڈسکس کرتا اور گھر چلا جاتا. اور جب جب مجھے اسٹیج پر موقع ملتا میں اس پرابلم کو ڈسکس کرتا اور گھر چلا جاتا, نعرے بھی لگ جاتے, واہ واہ بھی ہو جاتا. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی پرابلم کو ڈسکس کریں اور پرابلم ختم ہو جائے. اگر بات یہی رک جائے گی صدیاں گزر جائیں گی, ہم پیچھے سے پیچھے ہی جاتے چلے گی. ضرورت اس بات کی ہے کہ پرابلم تو ہے, اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے, اس کو دور کیسے کیا جائے. اصل چیلنج تو ہمارے سامنے یہ آ گیا. جو غلطیاں ہوئی ہیں وہ تو ہوئی ہیں, اس کا نتیجہ آج ہمارے سامنے ہے. اسے روکنا ہے اور بہتر بنانا ہے.
ये बात सही है कि जेल हो या कोर्ट, मुसलमान ज्यादा, लेकिन जब नौकरी की बात आए तो सबसे कम। लिटरेसी और इलिटरेसी का रेट अगर निकाला जाए, तालीम याफ्ता और गैर तालीम याफ्ता, तो यहां हमारी तादाद ज्यादा है, हम इलिटरेट ज्यादा है पूरी हिंदुस्तान के अंदर, जहां कहीं भी चले जाए। ये भी सही है कि आज हमारी मस्जिदों में जो नुमाइंदगी हो रही है, ये अपनी जगह सही बात है कि टोपीदार ही और इमाम का टाइटल, लेकिन ये तो नहीं पता है कि उनकी इल्मी इस्तेदाद क्या है। लेकिन हमने जो नजरिया कायम किया है उन्हें आलिम समझकर, लेकिन वाकई आलिम है। चंद किताबों को रट लेना ये तो अलामती हो गया, और मेरे नजदीक आलिम वो है जो अपने इल्म से अपनी जात को पहले फायदा पहुंचाए। जो इल्म खुद की जात को फायदा ना पहुंचा सके, फिर उसके इल्म से कौम मिल्लत को क्या फायदा पहुंचे। तो यहां पे मार्केटिंग शुरू हो गई। चार सवाल के जवाब नहीं दे सकते, इसलिए गुस्सा आ रहा है। अब बेहतर तरीका तो यही है, गुस्से में झिड़क दो, आदमी चला जाए, सवाल नहीं करेगा। और आज के दौर में समझना मुश्किल है क्या? आज एक हुकूमत सवाल से घबरा रही है क्योंकि उसके पास जवाब नहीं है, और जवाब नहीं है तो इसलिए ऊपर लग जाता है कि अब और क्या कर सकते हैं। जवाब होगा तो जवाब देंगे ना, जवाब जब नहीं है तो फिर होगा क्या? जुल्म होगा। तो ये आपको सोचना है, ये आपको सोचना है कि अगर आपकी आवाम आपसे सवाल कर रही है, आप झल्ला रहे हैं, आपको गुस्सा आ रहा है, तो ये कुछ और नहीं है, जुल्म हो रहा है। तो जब जिम्मेदार जुल्म करना शुरू कर देंगे तो आवाम कहां जाएगी? तुझे जहां कहीं भी जरा सी भी मोहब्बत मिलेगी, जिसकी तरफ इशारा आलमगीर मियां साहब ने कर दिया कि सुन्नी है, अकीदा सही है, सब कुछ सही है, पर वो कहीं और नजर आ रहे हैं, क्योंकि आपने झिड़क दिया, किसी ने मोहब्बत कर ली। तो मोहब्बत की बुनियाद पर खड़े हैं, अकीदे की बुनियाद पर रहे, ये मुमकिन है। तो हमारे दरमियान रस्मी ताल्लुक, एक इंसान का इंसान से जो ताल्लुक है, वो तो मौजूद है। हम किसी गैर मुस्लिम से मोहब्बत करते हैं तो क्या इस शर्त पर कि हम अपने अकीदे को छोड़कर तुमसे मोहब्बत करें, ये कंडीशन है क्या? क्या किसी गैर मुस्लिम से दोस्ती इस शर्त पर की जा सकती है कि अकीदे को छोड़ो, मजहब छोड़ो तो दोस्ती हो सकती? दोस्ती तो हो सकती, और हमें कुरान ने फार्मूला दिया है ना, लकुम दीनकुम वलिया दीन। इसका इस्तेमाल कब होगा? ये भी तो हमारे पास है, हमारा अकीदा, हमारा यकीन, हमारा ईमान हमारे साथ है, पर दुनिया के अंदर हम जिनके दरमियान रह रहे उनके साथ मामलात कैसे करेंगे? ये 40 साल जिंदगी जो नबी की है, उस सीरत को पढ़ लीजिए, आपको पूरी तरह से अंदाजा लग जाएगा कि जब हमारे साथ दिगर कौम, दिगर मजाहिब के लोग रह रहे हों तो हमें किस तरह से रहना है। हमारे नबी ने हमें बता दिया, वो 40 साल जिंदगी जिसमें नबी ने भी ऐलान नबूवत भी नहीं किया, तो जब भी ऐलान हुआ ही नहीं है तो कलमा गो कहां थे? तो किसके दरमियान नबी रहे 40 साल? किसके साथ उठे बैठे? किसके साथ मामलातदारी की? किसके साथ तजारत की? किसको दावत दी और किसकी दावत पर आए? ये कब बताया जाएगा?
तो एक फार्मूला दे देता हूं, बहुत ज्यादा लंबी चौड़ी बात करनी नहीं है। जब आपकी मुलाकात एक मुसलमान से हो, मैं उलमा के लिए कह रहा हूं और उन दानिश्वर तबके, चूंकि यहां पर उलमा और दानिश्वर तबका ज्यादा है, तो ये बाउंडिंग मजबूत होनी चाहिए। आल इंडिया उलमा मशाइख बोर्ड का मकसद है उलमा, मशाइख और दानिश्वर, ये तीन तबके हैं जो कौम को, मिल्लत को यकजा करते हैं। और हमारी कौम, हमारी मिल्लत के जो अफराद हैं, जो नंबर्स हैं, इन्हीं तीन के करीब हैं, उलमा से, मशाइख से और दानिश्वर तबके से। अगर इन तीनों के दरमियान में कंफ्यूजन खत्म हो जाए, बाउंडिंग मजबूत हो जाए, तो पूरी कौम एक प्लेटफॉर्म पर आ जाएगी। तो ऑल इंडिया उलमा मशाइख बोर्ड जब मीटिंग करता है, तो पहली उसकी कोशिश यही होती है कि उसकी मीटिंग में उलमा आए, मशाइख आए और दानिश्वर आए, तो ये बाउंडिंग मजबूत हो। तो जब आपके सामने एक मुसलमान हो, तो नबी की 63 साल जिंदगी पेश करिए। जब सामने मुसलमान हो तो 63 साल जिंदगी, और जब कोई गैर मुस्लिम खड़ा हो तो उसके सामने 40 साल जिंदगी। इस फार्मूले पर अमल करके सरकार गरीब नवाज ने जो काम अंजाम दिया है, वो आपकी नजरों के सामने। इसी फार्मूले को इख्तियार करते हुए मखदूम सिमना ने किया तो 20 लाख, गरीब नवाज 90 लाख, महबूब इलाही न जाने कितने लाख, इस फार्मूले पे काम करा। हमें करना क्या है, उस तरफ आते हैं। ऑल इंडिया और मशाइख बोर्ड के ताल्लुक से लोग पूछते हैं ये क्या करना चाहती, तो मैं जवाब देता हूँ, एक खुतबा हिंदुस्तान में पढ़वाना चाहती। क्या ये नामुमकिन है? आज के इस इलेक्ट्रॉनिक दौर में क्या ये नामुमकिन है? इंटरनेट की दुनिया में जरूरत है आपके मुत्तहिद होने की। जैसे आलमगीर मियां साहब ने मशवरा दिया ना, ये जाम पहले ही कायम हो चुका है। इमाम एसोसिएशन का क्याम, सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन ऑल इंडिया और मशाइख बोर्ड की बनाई जा चुकी है। इमाम एसोसिएशन यानी जहां कहीं भी ऑल इंडिया और मशाइख बोर्ड की यूनिट हो, उसकी एक सिस्टर कंसर्न होगी जो आइम्मा की, आइम्मा मसाजिद एसोसिएशन के नाम से, सारे आइम्मा उसमें यूनाइट हो जाए, कोई मुश्किल नहीं है और इसमें ज्यादा काम हो। जैसे हमारे हाईकोर्ट के एडवोकेट साहब ने कहा, बिल्कुल सही कहा, मैं थोड़ा सा और बढ़ा दूं, इसी मस्जिद ही में नहीं, जलसे के स्टेज पे भी ये हो रहा। हम वो बोलते हैं जो हमें बोलना है, हम वो नहीं बोलते जो आपकी जरूरत है। तो मैं मुकर्ररीन से भी ये कहूंगा कि जब कहां कहीं जाए, स्टेज पर जलने से पहले वहां के ऑर्गेनाइजेशन जो ऑर्गेनाइजर है उनसे पूछे कि यहाँ के हालात क्या है, यहाँ की जरूरत क्या है, ताकि उस पर वो रोशनी डाल सके, ताकि वो उलमा आवाम की जरूरत के मुताबिक बोले, वो ना बोले जो उन्हें बोलना है। तो इस प्रॉब्लम को हल किया जा सकता है बड़ी आसानी से के साथ, अगर सारे आइम्मा आइब मसाजिद एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म पर आ जाए, तो उन्हें उन्वान दिया जा सकता है कि आप इस उन्वान पर अगले हफ्ते जुमे में आपकी गुफ्तगु हो, मुताला आपका होगा, अंदाज आपका होगा, उन्वान दिया जाएगा, और उसके साथ थोड़ी सी ब्रीफिंग भी भेजी जा सकती है कि ये मामलात हुए हैं जिस पर आपको रोशनी डालनी है। और खुतबे का मतलब भी यही था, जिसे आज हमने सिर्फ सवाब की हद तक रखा है, इसकी असल क्या है, करंट अफेयर्स पर गुफ्तगु। जब फारूक आजम खड़े होते थे खुतबा देने के लिए, तो मुसलमान कहां कहां दुश्मनों से नबरत आजमा है, इसी खुतबे में ही बयान फरमाया करते थे। और यही बात हुई थी कि खुतबा ही दे रहे थे जब फारूक आजम ने कहा था, या सारिया अल जबल, या सारिया अल जबल, कहां आप जाके खड़े हो गए। स्टीरियोटाइप अपना मजहब हमने बना दिया, एक लाइन खेती बैठता करना है, बस खत्म हो गया।
जो ब्रॉड विजन रखने वाला हमारा मजहब उसे एकदम समेटते चले गए और इतना समेट दिया है कि आज सफोकेशन महसूस होने लगा। जब हम सफोकेशन महसूस कर रहे हैं तो आवाम कितना कर रही होगी, उसे जवाब नहीं मिल पा रहा है। सवाल उसके पास बहुत है, जवाब हमारे पास नहीं कि हम जवाब दे सके, क्योंकि हम खुद सफोकेशन महसूस कर। तो पहली जरूरत यह कि आइम्मा मसाजिद एसोसिएशन कायम किया जाए देवास इंदौर में, और जितने भी जिम्मेदार यहां आए हैं, अगर सुनकर बात यही खत्म हो गई तो बात खत्म हो जाएगी। इस इजलास का मकसद यह है कि आप यहां जो सुने उस पर अमल करें। जब तक अमल नहीं होगा हम अपने मसाइल को हल नहीं कर पाएंगे। एक डिस्ट्रिक्ट यूनिट कायम करिए ऑल इंडिया उलमा मशाइख बोर्ड के, जैसे हमारे सहाफी साहब किबला ने कहा कि ऑल इंडिया ये नेशनल लेवल के, बेशक नेशनल लेवल की है, लेकिन नेशनल लेवल की बनी कैसे जब उसने अपनी प्रेजेंस हर स्टेट में पहुंचाने की कोशिश की है। तो हम इसकी प्रेजेंस ब्लॉक लेवल तक ले जाना चाहते हैं। तरीकेकार ये है कि डिस्ट्रिक्ट में इसके यूनिट तैयार हो, प्रेसिडेंट का ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट से होना चाहिए, जिला हेडक्वार्टर से, जनरल सेक्रेटरी का ताल्लुक जिला हेडक्वार्टर से होना चाहिए, और हर जिले के अंदर चार तहसील होती है, चार से पांच। तो जितनी तहसील हो जिले के अंदर उस तहसील से नायब सदर का चुनाव हो, नायब सदर जो बनाया जाए वो तहसील से चुना जाए, और फिर उस नायब सदर को ये जिम्मेदारी दी जाए कि वो जाकर तहसील में यूनिट खड़ी करे, और जब तहसील की यूनिट बनेगी तो वहां भी यही अंदाज रखा जाएगा कि तहसील हेडक्वार्टर का प्रेसिडेंट होना चाहिए, तहसील हेडक्वार्टर का जनरल सेक्रेटरी होना चाहिए, और हर तहसील जो है वो दो या तीन ब्लॉक पर बनती है, तो वाइस प्रेसिडेंट जो है वो ब्लॉक लेवल से आना चाहिए, उसका ताल्लुक ब्लॉक से होना चाहिए, और फिर उसे जिम्मेदारी दी जाए कि वो ब्लॉक पर बनाए, और जब वो ब्लॉक की तैयार करना चाहे तो फिर उस ब्लॉक के अंदर जो बड़ा गांव हो मुसलमान का वहां से नायब सदर चुने जाए, जो भी बड़े गांव हो उनको नुमाइंदगी दी जाए ताकि वो वहां एक गांव के लेवल पर यूनिट मजबूत तैयार कर सके, और सालाना इजलास होना चाहिए। फिर अब आप अंदाजा लगाए, यूनाइट होना है हमको, एक प्लेटफॉर्म पर आना है और जानना है कि हम हैं कितने, अलग अलग मैसेज पहुंचाकर एक बार में भी मैसेज पहुंचाने का मौका हमें फराहम करना है। इस तरीके से होगा, जब हम ब्लॉक लेवल तक पहुंच जाएंगे, यानी हम गांव गांव तक पहुंच गए, अब ब्लॉक लेवल का एक इजलास होगा साल में ऑल इंडिया उलमा मशायख बोर्ड के बैनर पर। तो अगर दो दो मान लें और एक डिस्ट्रिक्ट का चार हम तहसील मान लें तो चार तहसील के ब्लॉक कितने हुए, आठ, तो आठ इजलास हो गए साल में ब्लॉक के। अब जहां से शुरू होगा अगले ब्लॉक का ऐलान वही हो जाएगा, एआईएमबी का अगला इजलास फला ब्लॉक में हो रहा है, एआईएमबी का अगला इजलास फला ब्लॉक में हो रहा है। आठ इजलास के बाद जो आठवां इजलास हुआ वहां ऐलान हो गया कि अब तहसील में होगा, तो चार इजलास हो गए तहसील में, कितने हो गए, बारह, और जब बारहवां इजलास हुआ तो हर जगह ये हम रिपोर्ट देते चले जा रहे हैं कि फुला तारीख को डिस्ट्रिक्ट में होगा, जिला पर होगा, और जब जिले पर होगा तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि हमारी जो कुव्वत है, जो हमारे जो बिखरा हुआ है वो गुलदस्ता इंशाअल्लाह डिस्ट्रिक्ट में नजर आएगा, और वो गुलदस्ता लाखों फूलों का, वो लाख तक पहुंचेगा। वहां से फिर मैसेज दिया जाएगा तो एक बारगी पूरे पूरी कौम को, उस जिले के एक एक मुसलमान को वो चीज पहुंच जाए। ये यूनिट का होगा, करेंगे, अगर जाकर सो गए तो काम नहीं बनेगा। अब आइए दूसरी चीज, बहुत अच्छा लगा हमको आपने अपना वक्त निकाला, बहुत सख्त जरूरत है मौजूदा हालात, तो मैं चाहूंगा
कि हमारे मोहतरम एडवोकेट साहब एआईएमबी की एक लीगल टीम तैयार करें जिसमें डिस्ट्रिक्ट से लेकर अपनी सरपरस्ती ही में सही एक लीगल टीम जो देवास है, इंदौर है और जहां कहीं भी जिला लेवल पर एक टीम होनी चाहिए। बहुत से ऐसे मसाइल हो रहे हैं जहां लीगल जरूरत पड़ती है। आज बहुत आसान हो गया है कि जब कोई ना मिले तो हम तो फ्री फंड में आई है, नाम डाल दो और अंदर कर दो, कोई देखने वाला नहीं है, कोई कानूनी मदद करने वाला नहीं।